मुनसिफ टीवी के ग्राउंड रिपोर्ट के शुमारे में आपका खैर मकदम है और इस वक्त हम मौजूद है शुमाली कश्मीर के जिला बारामूला में। बारामूला की अगर हम बात करें, यहाँ पे आज से गुज़श्ता 20 साल पहले एक यहाँ पे पुल तामीर किया गया था। उस हवाले से हम बात करते हैं कि लोगों का कहना है कि जो जट्टी ब्रिज यहाँ पे बना था, ये बारामूला को इसके दूसरे साइड जो लडोरा एरिया पड़ता है या दूसरा इलाका पड़ता है उसके लिए बना था, लेकिन काफी सालों से इस पे काम शुरू हुआ था, लेकिन उसके बाद अचानक से काम नामालूम वजूहात पे रुका हुआ है। मजीद में जाने की कोशिश करूंगा यहाँ मुकामी लोगों से, इनसे जानते हैं कि क्या कुछ मुश्किलात आते हैं अगर हम जट्टी पुल की बात करें। पहले मुझे आप अपना नाम बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है सज्जाद अहमद भट्ट। जी हमें ये प्रॉब्लम है कि उस पुल से जी जी उसको तकरीबन 20 साल हो गए उसको बने जी हुए, जी मगर आज तक वो कंप्लीट नहीं हुआ है। जी प्रॉब्लम ये होता है कि अगर हम यहाँ से जमसपोरा, लडूरा, चकला, बहुत से गाँव पड़ते हैं उधर से, अगर वो ब्रिज बन जाता है आज तक, कि इस इलाके को बहुत से फायदे होते हैं उसमें। यहाँ से पड़ते हैं करालार हो गए, संसमे हो गए, फसादपुर से पूरा गाँव, वहां से शॉर्टकट हमारा वो जहामा था, लोडोरा था, बाकी चकले थे, सारा ठप है इस वक्त। आज कल देखो जामा, इस पे कब काम लगा था? आज तकरीबन हो गए इससे 25 साल पहले। तो रुका क्यों? वो तो गवर्नमेंट को पता है, हमें थोड़ी पता है हम लोगों को। तो अब क्या मुश्किलात आ रहे हैं? बहुत सी मुश्किल आ रहे हैं। अगर हमें जाना पड़ता है हंदवाड़ा या लोडोरा, तो हमें बाजार से होके जाना पड़ता है, वहां से जाम तकरीबन एक एक घंटा लगता है हमें। यहाँ पर हमें मेन है जो हॉस्पिटल जीएमसी, जी जी ये हमारा सबसे बड़ा अच्छा काम हुआ है, गवर्नमेंट ने हम लोगों के लिए किया है। मगर मसला ये है कि अगर कोई भी पेशेंट यहाँ से सोपोर से आता है या इन गाँव से आते हैं तो बेचारा फंस जाता है यहाँ पर। अगर वो पुल बन जाता उससे क्या फायदा होते कि वो पेशेंट यहाँ से सीधा जाता, जाम में नहीं फंस जाते, वो जो बाकी गाड़ी वो हंदवाड़ा सोप या इस लडोरा वडोरा से होके जाए। मेन मसला है कि हम गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि मेहरबानी करके उस पुल को जल्द से जल्द काम करें। क्या आप किसी के पास गए थे? क्योंकि आज से 20 साल पहले की जब हम बात करते काम लगा था, उसके बाद रुका हुआ है, तो आज क्या लग रहा है आपको? मतलब किसी के पास आप गए, क्या कोई इन्फॉर्मेशन है आपको क्यों काम नहीं इस पे हो रहा है? वो तो हम ऑलरेडी हम हर जगह गए हैं। हमारे जो गांव के या खजबा हैं, मेहरबानी करके उस पुल को जल्द से जल्द काम करें। मैं लोगों से यहाँ पे और भी मेरे साथ जुड़ चुके हैं, मैं इनसे भी जानने की कोशिश करूंगा, इनसे जानते हैं कि क्या कुछ मजीद मुश्किलात अभी आ रहे हैं, क्योंकि इस वक्त की जब हम साल की बात करते हैं, विंटर सीजन यहाँ पे चल रहा है, तो इनसे मैं जानने की कोशिश करूंगा, क्योंकि इससे पहले भी आपसे बात हुई थी। क्या लग रहा है आपको, क्यों नहीं इस पे काम लग रहा है, क्या मुश्किलात आ रहे हैं, कैसे कितना सफर आप कर रहे हैं? अगर ये जट्टी ब्रिज कनेक्ट हो जाता है, सबसे पहले हमारी राहत जो मिलेगी वो जैम की मिलेगी। आप देखिए, आप 3 बजे आइए, 3 बजे से लेकर कम से कम शाम के 4, 5, 6 बजे तक इतना जैम लगा रहता है, इतना जैम लगा था कि हमारी माएँ बहनें बच्चे कम से कम 6, 7, 8 बजे घर पहुंचते हैं। अगर ये जट्टी ब्रिज कनेक्ट हो जाता है, इससे 70% फायदा गवर्नमेंट को मिलेगा, 30% फायदा आवाम को मिलेगा। जितने भी कंटैक्ट्स हैं, रोड लिंक्स हैं, ट्रांसपोर्ट है, हर कोई एक रिन्यू आएगा, वो रिन्यू सीधा गवर्नमेंट के खजाने में जाएगा। उसकी वजह से जितना भी टैक्स आएगा, वो टैक्स लोगों की राहत के लिए फिर काम में आएगा। आप देखिए, अगर आप यहाँ दाएं से जाएंगे, आप देखिए मेन जो हमारी चुंगी है, म्युनिसिपलिटी ऑफ बारामूला की चुंगी, अगर जट्टी ब्रिज कनेक्ट हो जाता है तो वहाँ चुंगी लगेगी, जो वहाँ का जो ट्रांसपोर्ट आएगा, उसका जो पैसा आएगा वो भी गवर्नमेंट के ही खाते में जाएगा। इसलिए हम चाहते हैं कि ये जट्टी का ब्रिज फिल फोर इमीडिएटली इस पे काम शुरू किया जाए। मैं ऑनरेबल गवर्नर साहब से भी गुजारिश करता हूँ, मैंने एक बार फिर उनसे गुजारिश की थी, आज मैं फिर उनसे तहे दिल से गुजारिश करता हूँ, आवाम से लेकर उनसे गुजारिश करता हूँ कि आप आए यहाँ पर, देखिए आप कि इस जट्टी ब्रिज की कितनी नीड है, कितनी जरूरत है इस जट्टी ब्रिज के लिए। तो आपके कहने का मतलब है, जब हम बारामूला की बात करते हैं, बारामूला एक बहुत ही तवारीखी कस्बा है और जो ट्रैफिक का फ्लो है उस पर काफी इम्पैक्ट इसका पड़ रहा है अगर ये नहीं बन रहा है। जी जी, आप देखिए दिन ब दिन, अगर हम देखें आज से 2 साल 3 साल पहले बात करें, पहले हजारों में गाड़ियां थी, आज लाखों में गाड़ियां आ रही हैं। आप देखिए, मारुति चल रही है, वैन चल रही है, ऑटो चल रहे हैं, रिक्शा चल रहे हैं, टाटा सोमो चल रही हैं, ईचर गाड़ियां चल रही हैं। जहाँ रोड जितने हैं उतने ही हैं। जितना भी ट्रैफिक जैम होता है वो पूरा यहाँ खोजाबाग से लेकर कांटबाग तक पूरा जैम लग जाता है। अगर ये जीटी ब्रिज कनेक्ट हो जाता है तो इससे बहुत ही 50% जैम हमारा खत्म हो जाएगा। अच्छा, मेरा सवाल आपसे रहेगा, क्योंकि इससे पहले की जब हम बात करते हैं, यहाँ पे एलजी इंतजामिया सरकार चला रही थी, अब पॉपुलर गवर्नमेंट है, लोगों ने मैंडेट दिया है अपने जो एमएलएज है, क्या लग रहा है आपको, क्या उनको भी सामने आने की जरूरत है, इस पे बात करने की जरूरत है?
जी, जो यहाँ की लोकल गवर्नमेंट है उन्हें लोगों ने मैंडेट दिया है, उन्होंने लोगों ने उन पर पूरा भरोसा किया है। मेरी ऑनरेबल जो हमारे एमएलए हैं जावेद हसन बेग साहब से मेरी गुजारिश है, वो आए इस जेटी ब्रिज पर देखिए, उनको कितनी ज़रूरत है इस जेटी ब्रिज के लिए। बाकी एलजी गवर्नमेंट का जब तक सवाल है वो गवर्नमेंट जाने और एलजी गवर्नमेंट जाने। मैं एक छोटा सा रिप्रेजेंटेटिव हूँ खोजाबाग एरिया का, जहाँ तक हो सके मैं अपनी बात गवर्नर साहब तक भी पहुंचाऊंगा, एमएलए साहब तक भी पहुंचाऊंगी, जहां भी हमें जाना पड़े। हमारे ऑनरेबल कैबिनेट मिनिस्टर साहब जनाब जावेद अहमद डार साहब से भी मैंने परसों गुजारिश की थी, आज भी आपकी वसादत से मैं उनसे गुजारिश करता हूं कि वो आए इस जेटी ब्रिज पर, वो एक बार कुछ लम्हात निकाल कर इस जेटी ब्रिज को देखिए कि कितनी जरूरी की जिंदगी है इस जेटी ब्रिज की। चलिए, बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करें। तो यहाँ के मुकामी लोग थे जो हमारे साथ बात कर रहे थे, जिनका साथ साथ यही कहना है, अगर हम जेटी ब्रिज की बात करें, आज से तकरीबन गुज़श्ता 20 साल पहले की जब हम बात करते हैं, इस पे काम शुरू किया गया था, लेकिन किसी वजह से इस पे अब काम नहीं चल रहा है तब से। लेकिन लोग गुहार लगा रहे हैं सरकार से, जो कंसर्न गवर्नमेंट इससे पहले भी बनी थी या इस वक्त की जो सरकार यहाँ पे बनी हुई है, ये अपील कर रहे हैं, इंतजामिया से अपील करते हैं, सरकार से अपील करते हैं कि इस पे काम करने की जरूरत है, ताकि जो लोगों के मुश्किलात है उनका उनमें ज़्यादा इजाफा ना हो। क्योंकि अगर हम इस इलाके की बात करते हैं, बारामूला टाउन की बात करते हैं, बारामूला कस्बा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कस्बा है। और जो इसके इस पुल की जब मैं बात करता हूँ, जेटी ब्रिज की जब बात करते हैं, इसका जो दूसरा इलाका जो ये कनेक्ट करता है रफियाबाद के साथ, अगर ये ब्रिज बनता है तो लोगों को काफ़ी यहाँ पे आसाइश हो सकती है। मुंसिफ टीवी के लिए बारामूला से कौसर अरफात।